जहां एक और पूरी दुनिया नए साल को वेलकम कर रही थी, उसी दिन कुदरत ने जापान में ऐसा भूकंप लाकर खड़ा कर दिया। And in western Japan, scenes of devastation are emerging after a 7.6 magnitude quake shook the country, killing dozens of people. भूकंप के पहले वार्निंग आ गई थी। Earthquake. ये अर्थक्वेक जापान को हिला चुका था। इस तबाही से हजारों घर मिट्टी में तब्दील हो चुके हैं। जापान के 2 प्लेन आपस में टकरा गए। ये एयरपोर्ट कोई और नहीं, टोक्यो का एयरपोर्ट था। नो डाउट यहाँ पर बहुत तबाही हुई है। तो अभी देखने वाली बात ये होगी कि ये जापान अब इससे कैसे उभरेगा। नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक वर्ल्ड टूर विद जतेंद्र, यानी कि मेरे साथ। मैं पूरी तरह खोया हुआ था जापान के इन कुदरती स्रोतों के साथ, टेक्नोलॉजी के साथ, जापान की हॉस्पिटैलिटी के साथ। इतना बढ़िया लग रहा है मुझे कि मैं यहाँ पर आया हूँ और बहुत देर के बाद आया हूँ। मुझे बहुत जल्दी आ जाना चाहिए था इस देश में, जहाँ एक और पूरी दुनिया नए साल को वेलकम कर रही थी। 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year. उसी दिन 1 जनवरी को कुदरत ने जापान में ऐसा भूकंप लाकर खड़ा कर दिया। और ये कोई साधारण अर्थक्वेक नहीं था, इसकी तीव्रता 7.5 के भी ऊपर थी। और ये भूकंप जापान को हिला देने वाला जस्ट योकोहामा से 350 किलोमीटर दूर वेस्ट जोन में था। और यही नहीं, जब कोई बड़ा भूकंप आता है उसके साथ छोटे छोटे बहुत सारे भूकंप आते हैं। And in western Japan, scenes of devastation are emerging after a 7.6 magnitude quake shook the country, killing dozens of people. ये समुंदर के बीच की उथल पुथल इतनी जबरदस्त थी। समुंदर का पानी बहुत ऊंची लहरों में धरती के साथ टकराया। जापान की गवर्नमेंट का सिस्टम इतना फास्ट है, इमीडिएटली भूकंप के पहले वार्निंग आ गई थी। Earthquake. Earthquake. Oh my god, it's big. I gotta go outside. भूकंप के बाद फिर एक वार्निंग जारी की गई कि अब एक सुनामी आएगी। फिर पता लगा कि अभी उसका इतना खतरा नहीं है, पर तब तक ये अर्थक्वेक जापान को हिला चुका था। इस तबाही से सारी वहाँ की बिजली जा चुकी है, तबाही हो चुकी है। हज़ारों घर मिट्टी में तब्दील हो चुके हैं, बिल्कुल टूट चुके हैं। जो सबसे बड़ा नुकसान जापान को दिया वो था वहाँ पर 60 के ऊपर मौतें। जापान के लोग अभी इस सदमे को झेल भी नहीं पाए थे पूरी तरह। अगले ही दिन एक और बड़ी खबर आती है कि जापान के 2 प्लेन आपस में टकरा गए। ये एयरपोर्ट कोई और नहीं, टोक्यो का एयरपोर्ट था। और ये हवाई जहाज़ तैयार ही इसीलिए हो रहा था कि जो अर्थक्वेक पे फंसे हुए हैं, जो दबे हुए हैं, उनकी मदद के लिए जाने वाला था। अनफॉर्चुनेटली आग ने उसी में ही तबाही मचा दी। सभी पैसेंजर बचा लिए गए हैं, पर 5 से 6 क्रू मेंबर ख़त्म हो गए इस हादसे में। बचने वालों में से कैप्टन भी था, जो सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया। ये भूकंप आना जापान में आम सी बात है। उसका एक मेजर रीज़न ये है कि धरती के अंदर जो टेक्टोनिक्स प्लेट्स होती हैं, वो जब मूव करती हैं तो उसके ऊपर जो भी देश होता है वो सब हिलता है, क्योंकि यह कुदरत का एक सिस्टम है। वो अपने हिसाब से अपनी शेप लेती रहती हैं, तो इंसानों के लिए ये एक बर्बादी का सबब बनती हैं। और जापान इस प्लेट्स के बिल्कुल बाउंड्री पर है, इसलिए वहाँ पर अर्थक्वेक बहुत ज़्यादा आते हैं। जापान देश के नीचे की जो प्लेट्स हैं वो 4 प्लेट्स हैं जो बिल्कुल उसके नज़दीक हैं। पैसिफिक प्लेट, दूसरी फिलीपीन प्लेट, तीसरी यूरेशियन प्लेट, चौथी नॉर्थ अमेरिकन प्लेट। ये चारों प्लेट्स का समूह के ऊपर जापान लोकेटेड है। नो डाउट यहाँ पर बहुत तबाही हुई है।
पर जापान एक ऐसा इकलौता देश है जो किसी भी तरह की तबाही से उभरने के लिए सक्षम है। जापानी लोगों की सोच का प्रोसेस ही ऐसा है कि वो किसी भी तबाही से उभर आते हैं इजीली। जहाँ किसी और कंट्री में इस तरह का भूचाल आ जाए, इस तरह का अर्थक्वेक आ जाए, हज़ारों जानें जाती हैं। जापान में भूकंप आते रहते हैं, इसलिए उन्होंने अपनी बिल्डिंग स्ट्रक्चर इस तरह डिज़ाइन किया है कि भूचाल से उसका जल्दी नहीं कुछ होता। जितने भी अभी यहाँ पर घर तबाह हुए हैं इस भूचाल से, ये पुराने डिज़ाइन के ज़्यादा थे। इसमें नई बिल्डिंग जल्दी नहीं हिलती इस भूचाल से। जो जापान की गाइडलाइंस हैं किसी भी बिल्डिंग को बनाने के लिए, वो पूरी तरह सक्षम है किसी भी अर्थक्वेक को झेलने के लिए। टोक्यो शहर में जो स्काई ट्री है ना, इसको कुछ भी नहीं हुआ था जब बहुत तीव्रता का भूचाल आया था। सन 2011 में आया था और वो इससे भी भयानक था। मैग्नीट्यूड इसका 9 पॉइंट के करीब था। अब भी इस बिल्डिंग को कुछ नहीं हुआ था। ये होती है इंजीनियरिंग। नेचर ने तो अपना काम करते रहना है, इंसानों ने नेचर के अकॉर्डिंग चलना है और कोई चारा नहीं है। तो अभी देखने वाली बात ये होगी कि ये जापान अब इससे कैसे उभरेगा। आप इसके टच में रहो, आप न्यूज़ देखो, आपको थोड़ी देर बाद पता लगेगा कि ये जापान इस चीज़ को भूल चुका है, क्योंकि उनके लिए ये नॉर्मल थिंग हो चुकी है अभी। हाँ, जो यहाँ पर जान का नुकसान हुआ है उसकी भरपाई तो नहीं हो सकती, पर बिल्डिंग इससे भी ज़्यादा मजबूत और इससे भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाएगा वो। जल्द ही ये बीते दिनों की बात हो जाएगी कि जापान में 2024 के पहले ही दिन कोई भूकंप भी आया था।